हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो मैंने ये बनाया है काढ़ा। तो जो बच्चों के आजकल फीवर हो रहा है, मौसम के कारण मौसम चेंज हो रहे हैं, तो इस वजह से फीवर, सर्दी, खांसी, जुकाम या किसी को भी हो रहा है, बड़े से लेके छोटे तक के, छोटे बड़े हों या कोई भी, तो उनको जुकाम, खांसी, सिर दर्द, पेट दर्द की समस्या होने पर आजकल पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा है, तो ये काढ़ा बना के आप पीजिए। वीक में 3 दिन पीजिए, तो देखिए कमाल, देखिए फिर आप बीमार नहीं पड़ेंगे। तो ये काढ़े में क्या क्या है मैं अभी बता देती हूँ, देर नहीं करती हूँ, अभी बता रही हूँ। मैंने ये काढ़ा बनाया अपने लिए और मैं अपने बच्चों को भी पिलाऊंगी, अपने हस्बैंड को भी पिलाऊंगी। इसमें क्या क्या पड़ा है, सबसे पहले इसमें पड़ा है गिलोय, अदरक, तुलसी पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग, अजवाइन, कच्ची हल्दी, अर्जुन की छाल, थोड़ी सी हींग डाल के ये मैंने काढ़ा बनाया है। और इसको मीठा करने के लिए मैंने गुड़ डाला है। तो गुड़ डाल लीजिएगा आप, अगर आप गरम गरम पियेंगे तो गुड़ डाल लीजिए, सही रहेगा। अच्छा, आपका पूरी बॉडी सेफ रहेगी। इस बदलते मौसम में जो बीमारियां चल रही हैं वो सब बीमारियां नहीं होंगी। बच्चों को पिलाइए, बड़े पीजिए और कमाल देखिए। आप ये एक दिन में आपको इसका असर दिखेगा। मैं ऐसी चीज़ बताती हूँ जो तुरंत असर करता है। चलिए, नमस्ते दोस्तों।